एक बार एक आदमी अपने कुत्ते ब्रूनो के साथ जंगल में गया। रास्ते में अचानक भयंकर तूफान आ गया और आदमी एक गड्ढे में गिर गया। वह बाहर नहीं निकल पा रहा था। ब्रूनो ने दौड़कर गांव जाकर भौंकना शुरू किया और लोगों को अपनी हरकतों से आकर्षित किया। गांव वालों को शक हुआ। वे ब्रूनो के पीछे पीछे गए और उसके मालिक को गड्ढे में फंसा पाया। उन्होंने तुरंत उसे बाहर निकाला। आदमी की जान ब्रूनो की समझदारी और वफादारी से बच गई। यह कहानी हमें सिखाती है कि सच्ची निष्ठा और प्रेम असंभव को भी संभव बना सकते हैं।